बहुत सारे लोग काफ़ी परेशान होते हैं पुरानी खांसी से। हमने देखा कभी कभी ऐसी खांसी उठती है जो कभी समाप्त होने का नाम ही नहीं लेती है। बहुत सारे अपने दवाइयाँ कर ली हो, बहुत सारे वैद्यों और हकीमों को आपने दिखा दिया हो। हालांकि आयुर्वेद में खांसी के लिए बहुत सारी अच्छी औषधियाँ हैं, बहुत सारे सिरप हैं, बहुत सारे क्वाथ हैं। हम लोग भी स्वासारी क्वाथ करके एक क्वाथ देते हैं। कितनी भी भयानक खांसी हो, कफ हो और आपको यदि किसी भी तरह से श्वास की भी परेशानी है तो उसमें भी वह अत्यंत गुणकारी है। फिर भी यदि आप ठीक नहीं हो पा रहे हों या कभी कभी वह द्रव्य आपकी सहजता से कहीं उपलब्ध न हो तो आप चिंता न करें। आप पंसारी के यहाँ जाइए और जहाँ ये जड़ी बूटियाँ मिलती हैं वहाँ से आप सिर्फ बहेड़े का जो फल का छिलका है, जहाँ पंसारी के यहाँ मिलता है, आप थोड़ा सा ले आएँ, 50-100 ग्राम। उसमें से आप 1-2 टुकड़े को, साफ सा टुकड़ा हो, उसको साफ करके या धो करके भी छाया में सुखा दें। फिर उसको आप मुंह में रख करके चूसना शुरू करें। बहेड़े को आप चूसेंगे, मुंह का स्वाद भी अच्छा हो जाएगा। कई लोग कहते हैं कि हमारा मुंह का स्वाद खराब है, बहुत अच्छा नहीं लगता है, वह भी अच्छा लगने लगेगा। आपके मुंह का स्वाद भी इससे ठीक हो जाएगा और इससे जो खांसी है वह ख़त्म हो जाएगी। जो बलगम है वो बलगम भी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। बहुत अच्छा प्रयोग है, बहुत अच्छी औषधि है आपकी खांसी के लिए। और यदि इसके पेड़ के छिलके को और इस बहेड़े को मिला करके काढ़ा बना करके पीते हैं तो यह आपको अपने श्वास रोग से भी मुक्त करेगा। श्वास के रोग के लिए श्वासारी क्वाथ बनी हुई औषधि है। फिर भी बहेड़े का पेड़ का छिलका और बहेड़ा फल का छिलका दोनों को मिला करके बराबर मात्रा में काढ़ा बना करके पीते हैं। काढ़ा बनाने की विधि यही है कि आप लगभग इतना जल में उसको पकाएं, 1/4 रह जाए। 1/4 रहने पर वो काढ़े के रूप में तैयार हो जाता है। उस काढ़े को आप पिएं, फिर आप देखेंगे आपकी श्वास की समस्या, आपकी कफ की समस्या, दोनों में ही ये अत्यंत लाभकारी है।